अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक वंस अगेन। आज हम लोग फिर से रामडगु जा रहे हैं। रामडगु में शिकार बहुत बेहतरीन हो रहा, तो गाइस हम लोग अब सब रामडगु जा रहे हैं। तो मेरे साथ आज डेक्कन शिकारी की टीम में मेरे उस्ताद सलीम चाचा भी मेरे साथ है। आप देख सकते हो चाचा पीछे बैठे हुए हैं, सलीम चाचा, और ये किशन है बीच में, और ये आसिफ भाई है हमारे सीनियर शिकारी। और आप लोग सब देख सकते हो टीपू मियाँ है। तो गाइस देखते हैं आज शिकार कैसे होगा। बारिश तो हो रही है हल्की सी, तो देख सकते हैं कैसा शिकार होगा आज, और जैसे भी होगा आप सबको अपडेट करूँगा इंशाल्लाह। तो गाइस जो डेक्कन शिकारी पे नए हैं वो लोग सब सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, और लाइक कमेंट्स भी करिए, शेयर करिए जितना हो सकता, इंकरेज करिए इस चैनल को यार। जो है हम लोग वही दिखाते हैं शिकार पे, और या तो शिकार पॉइंट्स के बारे में। तो देखते रहो डेक्कन शिकारी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, देख सकते हो बारिश हो रही है ज़बरदस्त तरीके से, हल्की हल्की है बट ज़्यादा नहीं है। तो ये है हैदराबाद और करीमनगर का हाईवे है। सबको मैं हमेशा रोड का व्यू दिखाता हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आए कि रास्ता कितना नीट है और कितना साफ है। तो बारिश तो हो रही, देखेंगे गाइस कैसा होगा शिकार पॉइंट आज, समझ में आ जाएगा। तो देखते रहो डेक्कन शिकारी। तो गाइस बहुत हैवी रेन हो रहा है करीमनगर जाते समय। अभी देखना फिशिंग स्पॉट पे कैसा रहेगा। अभी तो ज़बरदस्त बारिश हो रही है, थोड़ा मौसम खुलेगा तो फिर हम शिकार में भी आसानी होगी। देखते हैं कैसे होगा शिकार का। तो देख सकते हो गाइस डायमंड पे ट्राई कर रहा हूँ, सिग्नल तो नहीं मिल रहा। इस पे नेल पेंट लगाया हूँ दिखने के वास्ते क्लियरली।
आज रावणगढ़ में पहला हिट है ये। किशन भाई टीपू भाई फेंक फेंक के आकर क्या मार जीतो। छड़िया निकाल जरा आती मेरी छड़ी निकाल अच्छी हो रही है। बैट लेके आना भैया, हाथ पे ले लेते। बैट लेके बस वो उसको ही लग के हथौड़ी को लाना बस।
कंट्रोल नहीं होता। तो गाइस आज शिकार बहुत ही स्लो चल रहा, लेकिन मानिए एकदम धाप तक नहीं हो रहा रामड़गू में। एक तो जाले बहुत भरे हुए पुराने स्पॉटों पे, और दूसरी बात रही मौसम भी थोड़ा इफेक्ट कर रहा। तो शिकार तो नहीं है, देखते हैं शाम तक अगर कुछ होगा तो आप सबको अपडेट करूँगा। तो गाइस अनदर हीट Tilapia fish. गाइस शिकार तो नहीं हो रहा, इसलिए थोड़ा सा वीडियो ले रहा हूँ आप सबके सामने। मेरी पॉइंट अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज रामड़गू में बहुत हार्ड डे था हमारा, शिकार एकदम नहीं हुआ। बहुत सारे जाले भरे हुए हैं और मच्छी मुंह भी नहीं डाल रही थी। मौसम का भी बहुत ज़्यादा असर था, थोड़ा हल्का बारिश भी हो रही थी। तो जिसको जाना है वहाँ पे मालूम करके सोच समझ के जाइएगा। आज तो शिकार कुछ हुआ नहीं, जो भी एक लगी थी वो छूट गई। इसका वीडियो मैं आप लोग सबको अपलोड कर रहा हूँ, तो देखते रहो डेक्कन शिकार।